लोको पायलट और ट्रेन ड्राइवर में क्या अंतर होता है? देखिए, दुनिया के विभिन्न हिस्सों में ट्रेन ड्राइवर को कई नामों से जाना जाता है, जैसे में इंजीनियर, ट्रेन कंट्रोलर और कई नामों से भी जाना जाता है। लेकिन भारत में लोको पायलट ही क्यों कहा जाता है? आइए आपको बताते हैं। इसके पीछे के भी कुछ वजह होता है। देखिए, जिस तरह से बस चलाने वाले को ड्राइवर कहते हैं, हवाई जहाज चलाने वाले को पायलट कहा जाता है, ठीक उसी तरह से ट्रेन चलाने वाले को लोको पायलट कहा जाता है।